मैं हूं डॉक्टर रितेश और मैंने कुछ दिन पहले फ्लिपकार्ट से स्टेथोस्कोप और अपने लिए ब्रेंट मंगवाया था और आज के ठीक 4-5 दिन पहले बुक किया था और वो अभी आ गया और मैंने इसकी जो क्वालिटी फ्लिपकार्ट से चेक की थी और ये हम इस वीडियो में देखेंगे कि वही क्वालिटी इसमें है या नहीं। तो दोस्तों आपके सामने इस चीज़ को हम ओपन करेंगे। ये देखिए, ये मैंने सफाई किया था तो इसके आप रेट दे सकते हैं। ये एब्रेंट है और इसके रेट आपको ये है, ये देखिए 439 रुपये का एब्रेंट है। वैसे इसकी मार्केट वैल्यू करीबन ऐसी 700 से 800 रुपये थी, लेकिन इसमें कुछ डिस्काउंट चल रहा था तो मुझे ये 439 की पड़ी। ये एब्रेंट है और ये आला हिंदी में कहते हैं, इसमें इसको स्टेथोस्कोप कहते हैं। तो ये इन दोनों चीज़ों की हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें और इसकी क्वालिटी चेक करते हैं कि वो जो चीज़ हमने बुक की थी वो ही है या अदर है। ठीक है, तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। साइज इसका 32H/S और ये रही वो एब्रेंट जो मैंने खरीदी है फ्लिपकार्ट से। और जैसे मैंने बुक की थी उससे भी अच्छी क्वालिटी की ये एब्रेंट है और मैं आपको अभी पहन के दिखाता हूँ। इसकी इमेज मैं आपको इसी में दिखाता हूँ। ये मेरी एब्रेंट है और ये मेरी फ़ोटो है जो आपको डिस्प्ले पे दिख रही होगी। तो ये तो दोस्तों मैंने देख लिया, इसकी क्वालिटी काफ़ी ठीक है। और वहीं हम देखते हैं इस स्टेथोस्कोप को, क्या जो मैंने बुक किया था वही है। कभी बार अच्छा, ये मैं बात क्यों कह रहा हूँ कि कभी कभार होता ये है कि हम लोग जो है करते कुछ और बुकिंग है और निकलता कुछ और ही है, तो इस वजह से। और दूसरी बात, किसी को भी अगर ये सब चीज़ें खरीदता है, ऑनलाइन शॉपिंग करता है, तो उसको अच्छे से पहले वीडियो बनाए जिससे कंपनी वालों को दिखा सके कि हाँ ये वीडियो आपके वीडियो के सामने अनबॉक्सिंग की गई है और मैंने जो है अपनी तरफ से कुछ इसमें नहीं डाला। कंपनी वालों को कहना होता है कि आपने ऐसा भी किया होगा, शायद आपने सामान बदल दिया होगा, तो इसलिए हर किसी को अनबॉक्सिंग के पहले वीडियो बनानी चाहिए। तो देखते हैं इसमें क्या है। तो मैंने स्टेथोस्कोप बुक किया था वही है, या अदरवाइज कुछ और जिस कंपनी का किया था वही कंपनी है। वैसे तो मेरा चैनल मेडिकल लाइन से है, मेडिकल नॉलेज देने के लिए, तो ये सब मेडिकल के इंस्ट्रूमेंट हैं और मैंने सोचा कि ये सब भी आपको दिखाना चाहिए जिससे आप भी इसको खरीद कर क्वालिटी का पता लगा सकते हैं। इसकी पैकिंग देख रहे हैं ना आप, सॉलिड है। देखिए देखिए इतना प्यारा स्टेथोस्कोप है पल्सबेड का। जैसे मैंने इसको ख़रीदा, जैसी इसकी इमेज वहाँ देखी मैंने फ्लिपकार्ट पे, बस वैसे ही है। काफ़ी अच्छा लग रहा है ये और अभी हम आपको चेक करके बताएंगे काम करेगा या नहीं। और काम वैसे ही करता है जो नॉर्मल स्टेथोस्कोप करते हैं। और इसके भी प्राइस मैंने आपको दोस्तों दिखाई नहीं, वो भी हम आपको दिखा देते हैं, इसी पर होंगे। ये रहा 208 रुपये का। और वैसे इसके लमसम ये अगर मार्केट से लेते हैं तो करीबन ये ऐसे 500-600 का पड़ता, लेकिन ऑनलाइन में कुछ डिस्काउंट चल रहा था तो मैंने वहीं से ये खरीद लिए दोनों प्रोडक्ट। तो आशा करते हैं ये वीडियो मेरी आपको पसंद आई होगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।